साथियों नमस्कार, मेरा नाम पंकज कुमार है और मैं AWPL का पार्टनर हूँ और आपके सामने एक बेहतरीन जबरदस्त रिजल्ट प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। हमारे सर्वेश जी हमारे साथ बैठे हुए हैं। सर्वेश जी नमस्कार। और सर्वेश जी को साइनस की प्रॉब्लम थी, सर्दी जुकाम काफी दिनों से था, लगभग करके साल डेढ़ साल से था। क्या था, क्या समस्याएं थी, आइए हम जानते हैं सर्वेश जी से, जो कि यहाँ पे ठीक हुए हैं। सर्वेश जी बताएंगे लोगों को। नमस्कार, मेरा नाम है सर्वेश कुमार। मैं 1.5 साल से बहुत परेशान था। मैं अब वो प्राइवेट हॉस्पिटल और सरकारी हॉस्पिटल मैंने कई जगह दिखाया है और डॉक्टर जांच करवाए, हर तरह की जांच करवाए, दवा भी दिए, लेकिन मुझे पूरी तरह से आराम नहीं मिला। मैं जो चाहा मतलब कि कोई भी दिक्कत हो आप जांच करके इलाज करिए, लेकिन किया, मुझे जब तक दवा खाया तब तक आराम था, उसके बाद फिर वैसे हो जाता था। तब फिर मुझे पता चला हमारे गाँव में पंकज सर स्कूल खोले हुए, मैंने उसी से संपर्क किया। जब संपर्क किया तो उन्होंने बताया कि 3 महीने तक आप हमारे कहना मानिए और आयुर्वेदिक इलाज करिए, आपको 100% इलाज चाहिए, मतलब ठीक हो जाओगे। तो हमने कहा ठीक है। तब फिर कौन कौन से प्रोडक्ट आपने यूज किए? हमने इमोनाडा का प्रोडक्ट यूज किया था। वो 3 महीने तक हमने पिया उसको, उससे हमको बहुत आराम मिला। फिर उसके बाद से हम कब डाक किए, क्योंकि हमें सर्दी जुकाम खांसी 3 चीज़ें थी और इसीलिए मतलब कब डाक किया। और उसके बाद तुलसी, ये तुलसी बहुत फायदेमंद है। इससे हमको मतलब सर्दी जुकाम वो अगर से हुआ ही नहीं। अब हम पूरी तरह से एकदम स्वस्थ है, किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है। तो इस समय आपको लगभग 100% आराम? हाँ, 100% आराम है। अब कोई दवा नहीं करें, सर्दी जुकाम खांसी कुछ भी नहीं हुआ। पहले हम 1 गिलास पानी का पी लेते थे, ठंडा पानी, तो उससे को बहुत परेशानी लगती है। तो इस समय कोई और दवा आप ले रहे हैं इसके लिए? नहीं, इसके लिए दवा तो लेंगे, मतलब अभी हमको कोई दिक्कत नहीं है कि मतलब हम पूरी तरह से आप ठीक है? पूरी तरह सब ठीक है। ठीक है, तो आप लोगों के बारे में क्या कहना चाहेंगे कि ये दवा कैसी है, लोगों को लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए? नहीं, बिल्कुल नहीं रहते। हम तो यही बोलेंगे कि इधर उधर भागने से फायदा है। एक बार पैसा लगाइए जो लग रहा है, लेकिन 100% फायदा होगा, ये हम गारंटी के साथ बोलते हैं। क्योंकि हमको फायदा हुआ है, हम काफ़ी पैसा बर्बाद कर चुके हैं प्राइवेट में इधर उधर, और काफ़ी जांचें करवाएं, लेकिन कुछ नहीं। डॉक्टर बोले सर्दी जुकाम हमका है, ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। लेकिन 6-6 महीना 7 साल गुजर गया, तब हमको छोड़ के आयुर्वेदिक पे आ गए, हमको 100% ठीक हो गए। इसलिए हम कुछ बोलना चाहते हैं, मतलब कि आयुर्वेदिक दवा करके जब कोई दिक्कत नहीं। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर्वेश जी। और आपने देखा दोस्तों, आपने देखा जैसा कि सर्वेश जी का साइनस ठीक हुआ है। बहुत ही गंभीर समस्या होती है जिसको हो जाता है साइनस, जल्दी से ठीक नहीं होने होता है। और बहुत बहुत धन्यवाद महागुरु जी संजीव सर का, जिन्होंने इस संस्था का निर्माण किया और इतने संजीवनी बूटी जैसे शानदार प्रोडक्ट बनाए हैं जिनके माध्यम से कोई भी गंभीर बीमारी है तो आप इसको लेकर के 3 से 6 महीना कोर्स कर करके आप किसी भी गंभीर बीमारी को ठीक कर सकते हैं, ठीक किया जा सकता है। तो दोस्तों, आप में से अगर किसी को कोई भी ऐसी समस्या होती है तो जरूर एक बार मुझसे संपर्क करें, और संपर्क करेंगे तो हमें उम्मीद है कि आपकी जो भी समस्या होगी वो आयुर्वेद के माध्यम से 100% ठीक हो जाएगी। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू।